So in this lecture, we are going to study how to calculate mode in case of continuous series. So बेटे again the thing is के हमें maximum frequency देखनी है. Mode वो value है जो कि maximum number of times repeat होता है, most frequently repeat होता है, यानी जिसके corresponding frequency maximum है. Like here I have mentioned one continuous series. This is x, this is f. X is given in the form of class intervals, so it is a continuous series. Maximum frequency here is 25, corresponding to 30 to 40, which means mode lies somewhere in between 30 to 40. But then, what is the exact value of mode? That we will again find out with the help of interpolation formula. Here I have written the formula. You can note it down. Z equals L plus F1 minus F0 upon 2F1 minus F0 minus F2 into I, where L refers to lower class limit of modal class interval, F1 refers to frequency of modal class, F0 refers to frequency of a class preceding modal class. ठीक है, जो मॉडल क्लास है उससे पिछली क्लास की फ्रीक्वेंसी F0 होती है एंड F1 इज द फ्रीक्वेंसी ऑफ ए क्लास सक्सीडिंग मॉडल क्लास, यानी जो कि मॉडल क्लास है उससे जो नेक्स्ट क्लास है उसकी फ्रीक्वेंसी को हम F2 कहते हैं. सॉरी हाँ F2 कहते हैं. ठीक है, यहाँ पे F2 आना है. I is the class interval of modal class. ठीक है बच्चे, तो जैसे कि मैंने यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन लिखा है, आप साथ साथ लिख लीजिए. कैलकुलेट मोड, यू आर गिवन x स्टार्टिंग फ्रॉम जीरो विद द क्लास इंटरवल ऑफ साइज ऑफ 10, लास्ट क्लास इंटरवल 2 to 8. Also, you are given frequencies 4, 12, 18, 25, 16, 9, 7, and 3. So the first step is to see the maximum frequency. Maximum frequency is 25. Corresponding to 30 to 40, so this would be our modal class. ठीक है, अब इसके लिए हमें फॉर्मूला ये हमने अप्लाई करना है. L plus F1 minus F0 over 2F1 minus F0 minus F2 into I. तो आपको पता होना चाहिए F1, F0, F2 क्या है. बेटे ये मॉडल क्लास के कॉरेस्पॉन्डिंग फ्रीक्वेंसी F1 है, इसके प्रीसीडिंग F0 है और इसके सक्सीडिंग F2 है. यानी ये तीनों फ्रीक्वेंसीज इसी ऑर्डर में 0, 1, 2 और I 40 और 30 और 40 का डिफरेंस क्लास इंटरवल का साइज विच इज 10. ठीक है, सो यू पुट द वैल्यूज इन द फॉर्मूला. Put the values in the formula. 30 plus F1 is 25, F0 is 18, twice 25 minus 18 minus 16, F2 है जो, I 10 है बेटे. 25 minus 18 would be 7, this is 50, 50 minus 18, 32, 32 minus 16, 16 over 10,
70 डिवाइडेड बाय 16 फाइंड आउट कर लीजिए 4.38 सो उसमें 30 ऐड कर देंगे मोड आ गया 34.38 So let's start with another question of continuous series. You are asked to calculate mode. Here is your data. X given in the form of class interval starting from 0 with the class interval of size of 5. Last class interval being 40 to 45. Frequency you are given. Note down the frequency. So have you noted down the question? So as we can see, maximum frequency is 32. Next higher frequency is 30. There is not much difference between 30 and 32. So we are in dilemma whether mode should lie within 10 to 15 or 25 to 30. ठीक है तो इसको क्लियर करने के लिए वी विल मेक यूज ऑफ ग्रुपिंग एंड एनालिसिस मेथड सो हियर आई एम मेकिंग ग्रुपिंग टेबल यू कैन आल्सो कंटिन्यू विद द सेम क्वेश्चन दिस इज योर फर्स्ट कॉलम फ्रीक्वेंसी कॉलम फर्स्ट कॉलम होता है हम 6 कॉलम्स बनाएंगे टोटल इंक्लूडिंग फ्रीक्वेंसी कॉलम सेकेंड में हम ग्रुपिंग शुरू करेंगे दो का ग्रुप बनाना है फर्स्ट से स्टार्ट करना है सो 1 + 2 6 + 20 32 + 10 25 + 30 28 + 10 वी आर लेफ्ट विद 15 Next column would be 2 + 3, 1 + 2 + 3, 2 + 3 + 4, 3 + 4 + 5. Do it on your own. 2 + 3. 20 + 32, 10, 25 का ग्रुप हो गया 30 and 28 का ग्रुप हो गया 10 और 15 का ग्रुप हो गया ठीक है ये दो दो के ग्रुप्स हो गए अब हम तीन तीन के ग्रुप्स बनाएंगे तो 1 + 2 + 3 ठीक है 6, 20, 32, 58 10, 25, 35 it's really interesting it's like you are playing a game 38, 43 then again teen ka group lekin first ko chhod do next three ka group ban gaya aapka 62 ka theek hai fir नेक्स्ट थ्री का ग्रुप 25, 30, 28 नेक्स्ट थ्री नहीं बचे दो का ग्रुप है दो का हमें कुछ नहीं करना छोड़ दो इसको लीव इट सिक्स कॉलम में अगेन तीन का ग्रुप स्टार्टिंग फ्रॉम थर्ड सेवन सिक्स 30, 28, 10 68 15 बच गया
हमें तो तीन का ग्रुप बनाना है, इसका हम कुछ नहीं करेंगे. गॉट इट? देन मैक्सिमम वैल्यू को इन सर्कल कर लो. यहाँ पर 32 मैक्सिमम है, यहाँ पे 55 है, हेयर 58, 65, 83, 68. This is the format of our analysis table. Now what we are going to do is, we are going to observe this table. First column देखो, encircled value देखो. Encircled value is 32. It is corresponding to 10 to 15. So you have to remember 10 to 15. First column में आइए, 10 to 15 के आगे एक टिक लगा दीजिए. ठीक है, सेकंड कॉलम देखिए, एनसर्कल्ड वैल्यू 55 है, विच इज द सम टोटल ऑफ 25 एंड 30, कॉरेस्पॉन्डिंग टू, मैं सिर्फ लोअर लिमिट बोल रही हूं यहां पे, 20, 25. सो कम टू सेकंड कॉलम, वन टिक अगेंस्ट 20, another against 25. वैसे 20 to 25, 25 to 30 है. ठीक है, मैं सिर्फ पहली वाली वैल्यू रीड आउट कर ली. थर्ड कॉलम, encircled वैल्यू इज 58, सम टोटल ऑफ 30 एंड 28 कॉरेस्पॉन्डिंग टू 25 एंड 30. सो मेमोराइज 25 एंड 30. कम टू थर्ड कॉलम, one against 25, another against 30. Fourth column, encircled value 65, made up of 10, 25 and 30 against 15, 20, 25. 15, 14, फोर्थ कॉलम में जाओ, 15, 20, 25 के आगे टिक लगा दीजिए. फिर ग्रुपिंग पे आइए, एनसर्कल्ड वैल्यू को ऑब्जर्व कीजिए, 83 है. 83 किसका टोटल बना है? आपने ब्रैकेट डाली हुई अपनी नोटबुक्स में, चेक करो. 25, 30, 28 अगेंस्ट 20, 25, 30. फिफ्थ कॉलम, मैं दोबारा बता रही हूँ, 83, 25, 30 और 28 का टोटल है अगेंस्ट 20, 25 एंड 30. 20, 25, 30. ठीक है, लास्ट सिक्स्थ कॉलम, 68 वैल्यू है, इसका टोटल है 30, 28, 10 का अगेंस्ट 25, 30 एंड 35. 25, 30, 35. ठीक है, अब इसका देख लो, 0, 0, 1, 1, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 3, 1, 0. ऐड कर लिए टिक्स. मैक्सिमम टिक्स आए 5, किसके अगेंस्ट आए? 25 के अगेंस्ट आए. हियर आई एम इरेजिंग ग्रुपिंग टेबल बिकॉज आई नीड टू नोट डाउन द फॉर्मूला हियर, व्हिच इज जेड इक्वल्स एल प्लस एफ वन माइनस एफ जीरो अपॉन 2F1 माइनस एफ जीरो माइनस एफ टू इंटू आई. सो बेटे, ये हमारा मॉडल क्लास इंटरवल है. यहाँ पर मैं इसको अंडरलाइन कर रही हूँ. 30 हमारी F1 हो गई, 25 प्रीसीडिंग क्लास F2 हो गई, सक्सीडिंग क्लास की फ्रीक्वेंसी F2 हो गई. सो दैट्स ऑल वी नीड टू कैलकुलेट मोड L F1 F0
टू एफ वन माइनस एफ जीरो माइनस एफ टू, I is 5. This is 5, 5 into 5, 25, 60. 60 minus 25, 35. 35 minus 28, 7. So 25. तो 7 से डिवाइड कर देंगे आ जाएगा 3.57. सो मोड इज 28, 3.57 आया ना आपका, तो 28.57. Tomorrow we will be discussing the special cases of continuous series, inclusive series, unequal class intervals, mid value series. Theek hai? If you are having any doubt, you can ask.